ये सोर्स है आपका, ये आपका सेंसर है। जैसे ही हम सेंसर को लाइट के सोर्स में, वैसे ही ये रेजिस्टेंस के डिफरेंस को पकड़ लेती है, ठीक है, और आउटपुट देती है इसमें और एक ट्रांजिस्टर के थ्रू बजर में। हम इसको रीसेट इस बटन से करते हैं कि जब जब इंटरप्ट आएगा तब तब ये सेल्फ बंद नहीं होगा जब तक आप इसको फिजिकली रीसेट नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये ड्रॉबैक में काउंट होगा, लेकिन फ़ायदा भी है एक तरीके से कि ये तब तक इन्फॉर्म होता रहेगा अनलेस कोई ऑथेंटिकेट बंदा आके बंद ना करे। आप इस स्विच को फ्यूचर में पासवर्ड से रिमूव कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं पासवर्ड किट से। वो पासवर्ड किट जैसे ही पास की दबाओगे ये अपने आप बंद कर देगा, नहीं तो कोई भी आके बंद कर सकता है।